I can drive, so you can sit with me in the front. No, I'll sit at the back. Chalo bhai, from below. Tell me much about yourself. You don't need to know anything else. Okay, as you wish. But I do want to tell you about myself. You know my name and rank. I'm 26 and I'm married. My wife is very pretty. I'm very much in love with her. We got married a few months when I got posted here. You know, you are exactly like my wife. Confident and strong-headed. Why are you telling me about your wife again and again? You think I'm interested in you? No. In fact, I'm trying to let you know that I'm not interested in you. Good. That's very good. Thank you very much. So, please, from now on, talk to me only when you need me to interpret something. Okay? Okay. Now please take me to the house of the president of this village. That's the house. Sir, mera dil karda hai jehde major saab de sir te jehde char waal leh gaye ne na. Tune ek baat note ki hai, bad koi jab gussa chadta hai na to punjabi bolne lagta hai. Sir, tu mazak di payi, mera khoon khol gaya sir, sada pura career tabah ho sakda sir. ओ सर नहीं तबाह होता कैरियर, अल्लाह नहीं देख रहा है क्या? यार क्या बात कर रहा तू, अल्लाह मियां नहीं देख रहा? भाई अल्लाह मियां देख रहा है, मगर हेडक्वार्टर में जो हमारे जनरल और ब्रिगेडियर बैठे हैं वो नहीं देख रहे, वो सिर्फ वो रिपोर्टें देख रहे हैं जो यहाँ से जा रही हैं। यार आई एम श्योर इनका कोई तरीकाकार होता होगा क्रॉस चेक करने का। और सर मिट्टी के सौ तरीकेकार है। ये तरीकेकार सर एक मैट्रिक पास जीसीओ जिसे अपनी बीवी से बात करने से पहले दाएं बाएं देखना पड़ता है कि मेरे माँ बाप तो नहीं देख रहे, वो हमारी जिंदगी को कैसे असेस कर सकता है सर, वो कैसे हमारी जिंदगी समझ सकता है सर? ठीक है, लेकिन अब क्या हो सकता है सर? बुजुर्ग ये अप्रोच तुसी अपने कोल रखो सर, प्लीज। आई एम सॉरी टू से दिस थिंग सर, तुसी हो सर बाल बचतदार आदमी, पर सर फौज मेरा की बिगाड़ लेगी, ज्यादा से ज्यादा नौकरी तो कर देगी ना, मैं नौकरी तो ज्यादा अपनी इज्जत प्यारी है सर। Tell him that I've noted down all the requirements of the village. I'll bring a doctor tomorrow. And other things will also follow shortly. Kaže da je zapisao sve potrebe ovog sela. I doktor će sutra doći, a ostale stvari ubrzo stižu. Ja bih još samo rekao da nam je škola nastradala zbog granatiranja, pa ako bi mogli nešto u tom smislu da učinimo, to nam je prioritet. He says, shelling has done great damage to the school building and the restoration of that should be our first priority. Okay. That will be done. Dobro. Hvala. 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 Prijatno. Would you mind telling me if there is some war veteran in this village? Who? War veteran. Someone who fought war and maybe got disabled or invalid. Oh, invalid. Yes, there is more than one. My heart likes this very much, so I am to be coming every day and looking the old village. Harris, do you know you are very handsome? Your girlfriend must be very proud of you. He was engaged, but the girl and her family all got killed. Znam, kada je prvi. Znači, djeca je malo na utkola. Ja.
Who takes care of you now? Oh, nema problema, many girlfriends. His mother takes care of him now, although she's very old. It is not rude to ask, how do they manage now that he can't work? Kako se snalazite sad kad ona radi? Pa eto, ne dobijamo plate, živi se nekako. There is no question of an income. They are hardly surviving. Helva? Jewish. No, Harris, please sit. I have to pay. Nemoj davati, neće se znat pare. No, they wouldn't take it from a guest. So relaxed and happy. And now, once again, you are cold? I was among my own people there. Okay. But if you don't like working with me, I can always ask Colonel Butter to change your duty. What difference? It will be some other Pakistani. What? You mean you dislike all Pakistanis? Yes. Šta se tu ima volt njihovo? May I know the reason? Maybe, when I'd like to tell. Oh, zindabad. Oh, na shukre ho. Bahar niklo, kitni pyari dhoop nikli aaj. Ah, bhai, subah hogi teri. सर आज रात नींद बड़ी देर से आई है. कैसा प्यारा मौसम है आज. होगा कैसे नहीं, आज तो दिन ही बड़ा स्पेशल है लले. क्यों सर, आज वापस जा रहे हैं हम लोग? और नहीं है, नहीं, आज वापस नहीं जा रहे हैं. आज के दिन मैं आया था इस दुनिया में. आज मेरी सालगिरह है. वाकई सर, बहुत बहुत मुबारक हो सर. यार ऐसा करना, अंदर जाओ, वो जो डॉग मेरी पड़ी हुई है ना, वो जरा लेके आ. एक मिनट में लाया सर. सर आप इस रात से पर्दा तो उठाएं, यहाँ तो लोग खत्म के इंतजार में पागल हो रहे हैं. आप परसों से सफर करके बैठे हैं, आपने अभी तक खुला तक नहीं. इसलिए कि मुझे पता था कि इन लिफाफों में बर्थडे कार्ड्स हैं और मैं इन्हें बर्थडे वाले दिन खोलना चाहता था. सर किस किस के हैं, अगर आप बुरा ना मनाएं तो? यार एक मेरी अम्मी अब्बा का है, एक मेरे दोस्त फराज का है और एक मेरे दूसरे दोस्त की बीवी का है. फर्क माल है, आप लोगों के दोस्तों की बीवियां भी आपको खत लिख देती हैं. अरे ऐसे आमतौर पर होता नहीं है, मगर मेरे इस दोस्त की बीवी मेरे साथ बचपन से पढ़ती रही है. इनके घर वालों के साथ भी हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, बल्कि इसकी शादी भी हमने खुद करवाई है, पता है? अच्छा जी, फिर तो ठीक है. आए सर आपको कोई तोहफा शोहफा देते हैं. चला देखें क्या कुछ छुपाया तूने. सर
सर मैंने सोचा था कि ईद आने वाली है और याशी करेंगे। 10-12 अंडे मैंने रखे हुए हैं और एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल मैंने रखी हुई है बड़े वाली। ओ बेवकूफ आदमी, इतने नीचे तूने अंडे रखे हुए हैं, क्या खाक बचा होगा इनमें कुछ? ओ सर देखे तो सही। ओए ये तो ठीक लग रहे हैं यार। ओ सर आप देखे तो सही। ओए ओए ओ कड़ा सनील आदमी है। ओए ख्याल कर रहा है, काशो साहब अंडा चेक कर रहा है सन। ओए बदतमीज नूरवली, यार मेरा नाम लगा रहा है यार, इसने खुद मारे हैं। मुझे सर पता है, इस पोस्ट पर 21 जलील आदमी है। अच्छा ये टांगे परे करे ना जरा। अच्छा नूरवली साहब, आप मुंह परली तरफ करके गुस्से को थूक लें, आज काशिप साहब की सालगिरह है, आपको याशी कराएंगे। अच्छा लाले नूरवली ये बता कि उम्र तेरी अच्छी खासी है, मगर तेरी मंगनी कितनी लेट हुई है? बस सर, वालिद साहब की गलती की सजा मुझे मिली है। क्या मतलब? बस सर, सात छोटी बहनों की शादी कराए फिर मेरे बारी आई। अच्छा ये तो बता कि वो है कैसी? सर मैंने भी अभी तक नहीं देखी, पता नहीं कैसी है। तो ये कौन सा मसला है, अगले खत में तस्वीर मंगवा ले। मैंने खत लिखा है सरकार वालों को, एक बड़ा साइज का फोटो भेज दें। ओ खुदा के बंदे, कहीं वो इतनी बड़ी ना भेज दें कि तुझे इग्लू में छुपानी मुश्किल हो जाए। नहीं सर इतने बड़े नहीं होगी। तूने अपने घर वालों को बता दिया था ना कि कैसी लड़की चाहिए तुझे, ये ना हो कि पहले दिन तू उसे देखे और साथ ही बेहोश हो जाए। नहीं सर शक्ल कोई बात नहीं, मैं कौन सी गुलफाम हूँ। सर मेरा दादा कहता था गाड़ी और बीवी ऐसी होनी चाहिए कि आदमी उसके साथ खड़ा हो तो उसी की लगे। السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اللہ اکبر استغفر اللہ صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم۔ عید مبارک، عید مبارک، عید مبارک، فاتح کا خیر مبارک۔ چل آجو यार नूरवली, बकरे का तो कोई आसार नजर नहीं आ रहे। सर इन लोगों का हमारे पर थोड़ा एहसास है, खुद कलेजे और गुर्दे उड़ा देंगे। और यार नूरवली, ईद वाले दिन तो खुश हो जाए यार, एक हमारी पोस्ट थोड़ी है, और भी तो इतनी पोस्टें हैं, वहां पे भी तो गोश्त बिछाना होगा। यार एक कम कम शोर तो बंद कर, लगा रहने दे जी, कम अज कम शोर तो है ना। यार अगर शोर नहीं करना तो फिर शोर करते हैं। सनोर मोर गपरे गपारे गप शप, सनोर मोर गपरे गपारे गप शप, सनोर मोर गपरे गपारे गप शप।
بگے ککڑ کی پوچھل کاٹی اللہ پی گیا سو من لسی کی بھری چاٹی سلور مور گپر گپار گپ شپ سلور مور گپر گپار گپ شپ سلور مور گپر گپار گپ شپ سن لو یار نور ولی ہلو ٹو فار تھری ٹو فار تھری اوڈی ایئر می اوور ہلو تھری فار ٹو سنڈر مسجور ٹو فار تھری بہت بہت عید مبارک ہو آپ سب کو اوور خیر مبارک یار آپ کو مبارک ہو ٹو فار تھری بڑے اچھے گانے آ رہے ہیں ریڈیو پر اگر آپ کہیں تو آپ کو بھی کنڈکٹ کر دے اوور ہاں کہو یار کر دے کر دے ہاں یار گانا لگا دو مہربانی اور آپ کی اور بٹ راشن کے ٹرک پہنچ رہے ہیں آپ ایسا کرو کہ اس میں سے ٹو تھرڈ جو ہے وہ اتروا لو ون تھرڈ جو ہے وہ ٹرک کے اندر ہی رہنے دینا ایسا کرو کہ میں دو تین جگہوں کے نام تمہیں دوں گا آپ نے خود اس جگہ پہ جا کر ان کو ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے اور شاید آپ بٹ سے کوآرڈینیشن کر لیں دو جگہ جو ہیں وہ فرنٹ لائن کے بالکل قریب ہیں سو سیکورٹی کا بہت خیال رکھنا اور ایسا کرو کہ دو بیٹیاز لے جاؤ ہاں ٹھیک ہے لکھواؤ یار ٹی پیک منگوا دو ہاں ٹھیک ہے آگے فائن ٹھیک ہے ٹھیک ہے اوکے فائن تھینک یو اوکے سر بات بتائیں میری ٹرانسفر ہو سکتی ہے انٹیلیجنس میں یہ خیال کیوں آیا تھا یہ سر یاشی سر ہمارا آدھا دن گزر گیا اور وہ انٹیلیجنس والے اب آنکھیں ملتے ہوئے جا رہے ہیں نہانے کے لیے اور ان کے کام کی نوعیت جو ایسی ہے صحیح رات تو رپورٹیں لکھتے ہیں اور پڑھتے ہیں ایکسکیوز می سر ایک منٹ معاف کروں سر
वही Everyone in Bosnia seems to be liking Pakistanis, except you. What is there to like about you? Nothing special, but at least we are trying to help in whatever way we can. Oh yeah, by distributing your food. Well, well, well. Now you can call yourself proud Pakistani. Please come out. Come this way. तुम यहीं ठहरना। ठीक है सर। Sit here. There is a limit to everything. Who do you think I am? That you will keep ridiculing my country, my people, and I will keep a constant smile at my face? You have forced me to say the thing that no good human being would like to mention. The food that you have talked about, yes, it comes from United Nations, but not for distributing among the Bosnians. It is for 3,000 Pakistani soldiers, and it was us who decided that we'll consume less and distribute the rest among civilians. And I am told that within a short span of time that we have been here, our doctors, they have treated 50,000 Bosnian patients. I know this is not enough, but at least we are trying to do something within our own limitations. But I know you know all this. The reason why you dislike us is something else. Well, now that you are telling everything, why don't you say that too? Okay. You dislike us because we are Muslims. Miss Sandra. You are so right. I do dislike you because you are Muslims. यार नमाज पढ़ी देते हैं फिर देर हो जाएगी ठीक है सर वी आर स्टॉपिंग हियर फॉर 10 मिनट्स फॉर प्रेयर्स इफ यू डोंट माइंड तुम लोग एक आदमी गाड़ी के पास रुको ठीक है सर उठाए हुए हैं इनके कदम नहीं मिल रहे हैं आप इनकी प्रैक्टिस करवाएं मैं शाम को दोबारा चेक करूंगा से मेरी बेइज्जती कराते हो तुम जैसे बेशर्मों की वजह से इस बुड्ढे को टके टके की बातें सुननी पड़ती हैं तुम्हारे बहुत दांत निकल रहे हैं बच्चू
सर हम शुक्र नहीं करते, मुझे चौथा दिन है मैयत बनी में फिर भी हंस रहे हो। बक बक बंद करो, अंदर चलो। सवालदार बेहतर इनको संभालो और मैं भी आता हूं। बशर इतनी नाखलफ तो मेरी औलाद नहीं है जितनी तुम्हारी टांगे। रात को सोने से पहले ना इनके नट खोलकर तेल में भिगो कर रखा करें। चाचा पियो, तुम्हारी टांगों में जान आए। तेरे बड़े दांत निकले ना भाई, तेन अंदर इजलाई साहब लिती बस मारे ने। असला बोलो, अल्लाह करेगा को मारे वजन की भी फौतगी होगी और हम अंदर होंगे तुम बाहर होगे। भाई एक तो फौज का कोई काम सीधा नहीं है, बंदा मर गया है दफन करें, फारग करें, मगरों लाएं, दे रहे असले पर असले। आप मर गया, हमें वक्त में पा गया। चलो आ जा बाहर, चाय भी अंदर ही पीनी हो। बल्लू जितना तू खुश हो रहा है ना मैयत बन के, याद रखी अल्लाह की जात खुशियां पूरी करने वाली है। चलो भाई गाड़ी मोड़ो जल्दी से। सर बीवी अंदर गई है मस्जिद में। जी सर। वो क्या करने गई है? Sitting here. Why? Do I need the permission for everything? No, but I'm surprised that why would a Christian go to a mosque? Yes, and I was sitting here because I don't know how to offer prayers. You are a Muslim. You don't know how to offer prayers. You have a Christian name and then you hate Muslims. What is this? All these questions concern my private life. And I don't like to share my personal things with everybody. Can we go now? ठीक है। आओ एडमिशन। मे आई कम इन? आओ आओ जमाल। एवरीथिंग इज ऑलराइट? हाँ हाँ, जनरली स्पीकिंग सर। वैसे सर एक बहुत अच्छी खबर है और एक थोड़ी सी गड़बड़ वाली। लेट्स स्टार्ट विद द गड़बड़ फर्स्ट जमाल। सर गड़बड़ ये है कि मेरे तारीख को कोई तंग कर रहा है और मेरा अपना ये ख्याल है कि ही मस्ट बी फ्रॉम द जंक्शन। दिस इज वेरी बैड। आप उन लोगों को समझाएं जिन लोगों के खिलाफ एक्शन हुआ था, हमारी इन्वेस्टिगेशन के मुताबिक भी वो सुरवार साबित हुए थे। बाकी लोगों को बिल्कुल खौफजदा होने की जरूरत नहीं। हम ये किस लिए बैठे? तो वैसे भी मेरे ख्याल में तारीख काफी रिजनेबल आदमी है। ऑफ कोर्स, अच्छी खबर क्या? हाँ, वो लंकोविच वाली पोस्ट वो तैयार है। रियली? आई एम सो ग्लैड। कब देख सकते हैं? सर जब आप कहें। कल ही चलते हैं। आई थिंक वी लीव अर्ली मॉर्निंग।
8 बजे दैट विल बी फाइन विद मी सो आई इन्फॉर्म विल शेयर गुड नाउ डू दैट Well done, Asif. Route बहुत अच्छा बना. Thank you, sir. मैं इतनी जल्दी नहीं expect कर रहा था. Excellent. मैं चाहूँगा कि आपकी जवानों को भी मैं फिर मुबारकबाद. That's really nice, sir. मैं बहुत खुश हूँ. शाबाश, Nurshir. Let's see what you've done. अस्सलाम वालेकुम सर. हाँ जी, चांद सर, क्या हाल है? ठीक ठाक है? खरीद ठीक ठाक. गुड, शाबाश. बड़ा अच्छा मुर्शिद बनाया है. सर, ये बंकर तो वही बड़ा अच्छा नजर आ रहा है ना. बड़ा क्लियर व्यू है सर्ब्स का. वेपन से भी नजर आ रहे हैं सर. सर्ब पोजीशंस नजर आ रही जी सर. ये अभी साइट जो है ये पाइन ट्री के नीचे लगी है. एग्जैक्टली सर. सर ये जवानों का सर टॉयलेट है सर. ये पास ही आगे उनकी अकोमोडेशन है सर. गुड. ये लंगर सर. अच्छा. ये पास ही मेरा कमरा सर. ये तो बड़ा अच्छा कमरा है भाई. किसी दिन मैं भी यहाँ खेलूँ. फाइन वर्क सर. नाइस जमान. व्हाट डू यू थिंक? एक्सेलेंट सर. आई थिंक दे हैव डन अ वंडरफुल जॉब. शहनाज, आज मैं बहुत खुश हूँ. इस पोस्ट को एस्टेब्लिश करना मेरी प्रोफेशनल जिंदगी की पहली और शायद सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट है. और इस अचीवमेंट में तुम्हारा बराबर का हिस्सा है क्योंकि मुझे कॉन्फिडेंस तुम्हारे दिया हुआ है. पहले कलरिंग कर लेते हैं, अभी आपको देते हैं. ठीक है फातिमा, इसे ले जाओ. फरा, आपको पता है आपका ये नेगेटिव एटीट्यूड ही किरण के बेहतर ना होने का एक बहुत बड़ा रीज़न है. आप हर वक्त उससे तंग आई रहती हैं, हर वक्त गाली गलोच, चीखो पुकार. आपका क्या ख्याल है, उसको आपका गुस्सा समझ नहीं आता? तो मैं क्या करूं? उसका बाप खुद तो जाके बैठ गया कनाडा में, वहाँ ऐश कर रहा और मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी है. ना मैं कहीं आ जा सकती हूँ, ना मेरी कोई सोशल लाइफ है. ससुराल वालों के साथ रह के मैं हर वक्त उनके ताने सुनूं और खामद साहब साल साल शक्ल ही ना दिखाएं. मैं तो उसके पागल बच्ची की नौकरानी बन के रह गई हूँ. अब स्कूल लेके आओ, कभी डॉक्टर, कभी टेस्ट, कभी एक अजाब, कभी दूसरा. मैं क्यों अकेले ये सब कुछ हैंडल करूं? क्या वो सिर्फ मेरी बच्ची है? क्या फिर कुछ कहा आपके ससुराल वालों ने? क्या कहना है, कल फिर इसको दौरा पड़ा. दादी मुझे सुनाती रही. पता नहीं मुझे किस गुनाह की सजा मिली है कि ऐसी औलाद मिली है. फरा, आप बहुत लकी हैं कि आपको किरण जैसी बेटी मिली है. प्लीज झूठी तसल्लियां मत दो. फरा, किरण इस वक्त ज़हनी तौर पर जहाँ भी है बहुत खुश है और उसे ये खुशी आपने दी है. इतनी मेहनत के बाद आप हार नहीं मान सकती. और फिर आप अकेली कब हैं? हम सब हैं ना आपके साथ. हालांकि हमारा सुबह 6 बजे से कह रहे हो कि पार्टी आपके पास पहुंच रही है, पार्टी अभी तक नहीं पहुंची है. आपने पार्टी को चुंडियों को ऊपर बैठा कर तो नहीं बेच रहे हो? और अभी कोई बात नहीं, इंशाल्लाह थोड़ी देर में पहुंच जाएगी. ओवर. यार बाकी बात तो छोड़ दो, इस डैग में मेरे मां को कोई खत है या नहीं? और 2 बार 3 ये सवाल आप 3 दफा पूछ चुके हैं और मैंने आपको बताया है कि बिल्कुल है. लगता है इसमें कोई फोटो वगैरह है. ओवर. अच्छा, बड़ी खुशी की बात है यार राजा राव. सर जरा गौर से देखें, इनके पास एक बड़ा तस्वीर वाला लिफाफा तो नहीं है?
यार नूर वली तू तो पागल हो गया तस्वीर के इंतजार में, ये ले खुद देख। सरनीश की पूरी पार्टी गुजरने आ रहे, आज ही है तू याद नहीं? वो देखो सामने पार्टी है, नजर आई है ना? आ रही सर, सर पार्टी नजर आ रही, लिफाफा को नजर नहीं आ रहे, पत्नी शेप पैक में हो। यार नूर वली हमें तो तस्वीर दिखाएगा ना, हमारी तो बहन लगती है यार। सर ये कैसे हो सकता है, ये लोग तो लड़की की तस्वीर ही नहीं खाते। इसने तो अपने छोटे भाई को लिखा था कि कैमरा छुपा कर ले जाओ और एक लड़की की तस्वीर बनाकर भेज दो। आप सबको कोई नहीं देखेगा। अच्छा अच्छा कोई नहीं देखेगा यार, अभी जाके तू आराम कर, पार्टी को आने में कम से कम 2 घंटे हैं। शादी से पहले तो बड़े खुले दिल की थी आप। अच्छा ज्यादा बकवास ना करो, मैं खत पढ़ने लगी हूँ, चलो भागो यहाँ से। बड़े लतीफे आ गए इनको शेर साहब को। ओए तुम फिर आ गए? जी मैं पूछने आया था, मेरे लिए भी कुछ लिखा है? बिल्कुल लिखा है, लिखा है कि निकाल बात करूं तुम्हें। तो निकाले ना जी, कोई यूएनओ के डॉलर शॉलर दे के फारिग करें। लतीफ तफ हो जाए यहाँ से। हाँ जी लतीफे जो आ गए, लतीफ को क्या करना है अब आपने? बहुत ही बकवासी हो गए हो तुम। ये तो थी यहाँ की कुछ मजेदार बातें, अब एक संजीदा बात। यह तो तुम्हें पता है कि मैं यहाँ के लोगों के लिए कुछ ना कर सकने की वजह से कितना फ्रस्ट्रेटेड रहता हूँ। पिछले दिनों मुझे ख्याल आया कि यूएनओ की तरफ से हमारा खाना पीना और रहना तो फ्री है ही, ऊपर से तनख्वाह भी इतनी ज़्यादा है, क्यों ना मैं अपनी आधी तनख्वाह से यहाँ के कुछ ऐसे फौजियों की मदद करूँ जो जंग में माजूर हो चुके हैं। मैंने कुछ और अफसर से भी बात की है जो वैसे ही खाते पीते घरों से हैं, वो भी राज़ी हैं। इस खत में हम सब के चेक्स हैं, क्योंकि हमारी तनख्वाह डायरेक्ट पाकिस्तान चली जाती है इसलिए हमारे पास कैश ना होने के बराबर होता है। तुम इन सबको कैश करवा कर रियर में मेरे जैदी को पहुंचा दो, वो डॉलर्स हमें भिजवा देंगे। मुझे उम्मीद है तुम इस बात से खुश होगी। मैं बहुत खुश हूँ जी एस जी। अम्मी अबू को बहुत बहुत सलाम, खतरा लंबा लिखा करो, फ़ोन पर तसली नहीं होती। खुदा हाफिज, तुम्हारा गुलशेर। क्योंकि इस वक्त ग्राउंड में पाकिस्तान के सपोर्ट की तादाद बहुत ज्यादा, चौहान है बॉलर जिनका एक ओवर बाकी है और एक रन पाकिस्तान को चाहिए मैच जीतने के लिए। चौहान और मोइन खान हैं बैट्समैन, चौहान है बॉलर और चौहान ने अपनी बॉलिंग पे खुद ही फील्ड की। बाज़ औक़ात कितना इंतजार करना पड़ता है शाकिन को एक रन के लिए। चौहान मोइन खान ने और ये विनिंग को ये मैच 5 के खिलाफ 4 विकेटों से जीत दिया। सर अपनी पोस्ट में मॉडिफाई कर लें, इधर से जो मैं भी फायर करूं आपने। जरूर करो यार, अहमद खान गंदे यार इसको। चल इसी खुशी में हलवा खिला अंडों का। अभी लें सर हलवा। नूर वली क्या कर रहे हो, पागल हो गए हो? तुम्हें पता नहीं है जगह इंडियंस को नजर आती है? अभी एक गोली आएगी और काम हो जाएगा तुम्हारा। मेरा काम हो गया सर, पार्टी पहुंच गए।
हेलो 243 243 आईडी ओवर मी ओवर हेलो 243 243 आईडी ओवर मी ओवर मीरवली तेरी डाक आ गई भाई ले यार नूरवली देख ले अपनी मंगेतर को।